बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत-ए-हाल के मुताबिक मगरबी हवाओं का नया सिलसिला गहरे बादलों की सूरत में आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान जुमा 3 और 4 मई के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में दाखिल होगा। नाज़रीन, इस सिलसिले के ज़ेरे असर जुमा 3 से 4 और 5 मई के दौरान नौकुंडी, खारान, खुजदार, कोयटा, चमन, पशीन, नोशकी, किला सैफुल्ला, ज़ोब, बारखान समेत सूबा बलूचिस्तान के शुमाल मगरबी और वस्ती इलाकों में कहीं कहीं, जबकि पेशावर, बनू कोहाट, वज़ीरिस्तान, कोस्तान, टांक, मकीन, मर्दान, नौशहरा, दीर, चतराल, सवात समेत सुबह खैबर पख्तूनख्वा में कहीं कहीं और इसी दौरान कश्मीर के बल्तिस्तान, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत खिता पठवार के सिर्फ कुछ इलाकों में भी गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधी के साथ बारिश और ज़ालाबारी का इम्कान मौजूद, जबकि बहावलपुर और डीजी खांडवियाँ समेत सुबह पंजाब और सुबह सिंध के इक्का दुक्का मकामात पर भी लोकल एक्टिविटी हो सकती है। तहम नाज़रीन नोट फरमा लें, इस सिलसिले के ज़ेरे असर मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में बादल तो आएंगे, तहम जनूबी बलूचिस्तान, कराची समेत सुबह सिंध और सुबह पंजाब के ज़्यादातर इलाकों में आने वाले मज़ीद 5-6 रोज़ तक मौसम खुश्क और गर्म रहने की तवक्को, किसी खातिर खा बारिश का इम्कान नहीं। 9-10 मई तक मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों के दर्जा हरारत 40 से 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाएंगे। गंदम की कटाई, गहाई और फसलों की बुवाई के हवाले से मौसम साजगार होगा। तहम नाज़रीन 10 मई के बाद मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद गर्मी के साथ साथ ताकतवर मगरबी सिलसिलों के ज़रिए असर बारिश, आंधी, गरज चमक और ज़ालाबारी के अच्छे इम्कानात मौजूद। मतलब अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।